नमस्कार किसान भाइयों, दिसंबर का महीने चल रहा है और आप देखते हैं कि ऐसे समय पर अधिकतर बेमौसम बारिश हो जाती है। यानी कि ठंड के समय में जब बारिश होती है तो हमारी फसल को काफ़ी नुकसान देखने को मिलता है। उसमें तो एक तो पहला नुकसान ये होता है कि हमारे जो फंगस हैं वो उनका अटैक बढ़ जाता है। दूसरा ये कि वातावरण में ठंडक बढ़ जाती है और शीतलहर भी चालू हो जाती है, तो इससे हमारे पौधों पर काफ़ी विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो आज इस वीडियो हम जानने की कोशिश करेंगे कि जब यदि ठंड के मौसम में अगर पानी गिरता है, बारिश होती है, तो हम उसके लिए अपने पौधों के बचाव के लिए क्या कर सकते हैं। तो मैं आज इस वीडियो में आपको 10 पॉइंट बताऊंगा। यदि आप इन 10 पॉइंटों का अपने फार्म पर अमल करते हैं, अपने पौधों पर, अपनी फसल पर अमल करते हैं, तो आपको काफ़ी हद तक जो है इस बेमौसमी बारिश के प्रभाव से आपको काफ़ी निजात मिल जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राकेश साहू, आप देख रहे हैं एग्रोज बातें किसान की। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। और तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपसे निवेदन करता हूं, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल घंटी को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और ऐसे ही खेती संबंधी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी। तो यदि आपको खासकर टमाटर की फसल पर जो नियंत्रण होते हैं, जैसे कीट नियंत्रण हुआ, फंगस नियंत्रण हुआ, इनकी यदि आपको जानकारी चाहिए तो चैनल पर काफ़ी वीडियो पहले से ही अपलोड है, आप चाहें तो उनको चेक कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि जैसे ही पानी गिरता है, बारिश होती है, तो पानी जो होता है वो बहुत ठंडा होता है, तो हमारे ज़मीन पर भी और पौधों पर भी काफ़ी ठंडक बढ़ जाती है। तो इसलिए यदि आपके पास में कुएं का पानी उपलब्ध तो होता ही है, बोर का पानी भी उपलब्ध होता है, तो आप बोर और कुएं का पानी जो है ड्रिप के माध्यम से या किसी भी तरीके से माध्यम से आप पानी पौधों को ज़रूर दें। ये ना सोचें दोस्तों कि आपका पानी पर्याप्त मात्रा में गिर गया तो आपको क्या जरूरत नहीं है। दोस्तों ये ऐसा सोचना हमारा गलत होगा, क्योंकि ऊपर का जो बारिश का पानी होता है वो काफ़ी ठंडा होता है। कभी कभी तो ओले भी गिर जाती है, तो जो ज़मीन होती है हमारी वो बहुत ठंडी हो जाती है। तो जैसे ही हम बोरवेल या कुएं का पानी इस पर देते हैं तो आप देखेंगे कि पौधे पर जो है जड़ों पर गर्मी प्रदान होती है और पौधा जो है थोड़ा सा स्वस्थ नज़र आता है। तो आप जब भी कभी ठंडक नज़र आए, जैसे ठंड के मौसम में वैसे भी पानी हमें शाम के टाइम या रात के समय में देना ही चाहिए, तो आप बारिश भी होती है तो भी आपको पानी देना ही देना, पानी देना आपको बंद नहीं करना। तो ये हुआ पहला पॉइंट। दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो के अंत में होगी विशेष बात, और विशेष बात मैं आपको बताऊंगा कि बारिश जब होती है तो हमें क्या नहीं करना चाहिए अपनी फसलों पर, ताकि हम नुकसान से बच सकें। यदि आपके खेत पर कोहरा यदि गिरता है तो आपको जो है धुआं करना होगा। यानी जब बारिश होती है तो बारिश छटती हमारी, तो उसके बाद आप देखते हैं कि सवेरे सवेरे जो है कोहरा हमारे वातावरण में काफ़ी फैल जाता है। तो जब भी कोहरा गिरता है दोस्तों, तो आपको अपनी पुरानी जो पुलाव पड़ी होती है या कचरा होता है, तो उसका इस्तेमाल करके आपको जो है अपने खेत पर, अपने फार्म पर जो है धुआं आवश्यक रूप से करना होगा। तीसरा जो पॉइंट रहेगा दोस्तों वो हमारा रहेगा कि हमें ड्रिप के माध्यम से सल्फर की मात्रा हमें अपने पौधों पर देनी होगी, ताकि जो है जड़ों के माध्यम से हमारे पौधे को गर्मी प्रदान हो सके। और सल्फर वैसे भी एक फंगीसाइड, कॉन्टैक्ट फंगीसाइड का काम करता है, तो ये आवश्यक रूप से एक फंगीसाइड भी है और दूसरा ये माइक्रोन्यूट्रेंट में एक मुख्य न्यूट्रेंट का काम करता है हमारा। तो आप सल्फर की मात्रा आवश्यक रूप से दें जब भी आपकी ठंड के मौसम में बारिश गिरती है, या वैसे भी ठंड जब ज़्यादा पड़ती है तो हमें सल्फर की मात्रा देनी होगी। सल्फर की मात्रा हमें एक तो ड्रिप के माध्यम से देनी ही देनी है, साथ में हमें इसका स्प्रे भी पौधों पर करना है, ताकि हमारे पौधों पर ठंड का असर ज़्यादा ना हो। पांचवा पॉइंट ये है दोस्तों कि यदि आपको मौसम की आहट पहले से ही नज़र आती है कि आपका मौसम बिगड़ने वाला है, तो आप कोशिश ये करें कि मौसम यानी बारिश आने के पहले ही आपको एक कॉन्टैक्ट फंगीसाइड और एक सिस्टमेटिक फंगीसाइड दोनों का अपनी फसल पर स्प्रे कर दें, ताकि जो है बारिश के बाद हमारा कोई इन्फेक्शन ना हो। छठवां पॉइंट ये है दोस्तों, यदि आपकी टमाटर की फसल है तो आप बारिश गिरने जैसे ही समाप्त होती है आपको तो एक COC की आपको स्प्रे लेनी ही चाहिए और साथ में एक स्ट्रेप्टोमाइसिन का स्प्रे आपको करना होगा, आपकी जो अर्ली ब्लाइट है, लेट ब्लाइट, वो कंट्रोल हो सके। दोस्तों यदि आपको अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट के कंट्रोल के बारे में विस्तार से जानकारी चाहिए तो आप जो है हमारे चैनल पर एक वीडियो पहले से ही बना है, तो आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। और फलों के साइज बढ़ाने के लिए भी आपको एक वीडियो मिल जाएगा, तो आप चाहें तो उसे भी चेक कर सकते हैं। किसान भाई, जब भी हम बारिश गिरती है तो आपको एक इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करना होता है, और वो इंसेक्टिसाइड ऐसा हो दोस्तों जो कि एडल्ट में भी काम करे आपका, और लार्वा में भी काम करे, और एग में भी काम करे। तो आपको है इमामेक्टिन का इस्तेमाल आप इसके लिए कर सकते हैं, और साथ में एसीटा का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, या कोई अन्य इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। आठवां पॉइंट ये है दोस्तों कि जब भी बारिश होने की संभावना आपको नज़र आती है तो आप सबसे पहले काम ये करेंगे, यदि आपके फल जो है पक चुके हैं, यानी कि आपकी तोड़ाई आप कर सकते हैं, तो उन तोड़ाई को सबसे
उससे पहले आप करें, क्योंकि बारिश जब आ जाती है तो 2 दिन चले 3 दिन चले कोई गारंटी होती नहीं है। उस समय पर जो है हमें लेबर की समस्या जाती है और फल को तोड़ने में भी काफ़ी समस्या आती है। इसलिए आप बारिश के पहले ही फसल को अपनी हार्वेस्टिंग कर लें, ताकि आप बारिश के रुकने तक का इंतज़ार आप कर सकें और आपकी फसल जो है ज़्यादा ना पके और आपके मार्केट में रेट बने रहें। वो पॉइंट ये है दोस्तों कि आप जब भी कभी बारिश होती है तो साथ में हवा तूफान भी आता है बारिश के साथ में, तो आप जो है स्टेकिंग की जांच आवश्यक रूप से करें, ताकि जो आपकी फसल बर्बाद ना हो। आपकी स्टेकिंग यदि गिर जाती है तो आपकी फसल जो है के नुकसान होने के चांस आपके काफ़ी बढ़ जाते हैं और उसमें लेबर खर्च भी ज़्यादा हो जाता है आपका। तो जैसे ही बारिश शुरू होने वाली होती है या बारिश होने के बाद थोड़ी सी जैसे ही हमको समय मिलता है, तो हम अपने लेबरों के माध्यम से, अपने सहयोगियों के माध्यम से जो है उस स्टेकिंग को जो है थोड़ा सा चेक कर लें। कहीं अगर लूज होती है, कहीं अगर खम्भे हमारे ढीले पड़ जाते हैं तो उन्हें हम टाइट आवश्यक रूप से कर लें। 10वां और आखिरी पॉइंट आपका दोस्तों ये है कि बारिश जब गिरती है तो जो है ज़मीन पर नमी बन जाती है। नमी बनने से हमारा क्या होता है, कचरा होता है वो काफ़ी उगता है। और पानी गिरने से एक प्लस पॉइंट आपका ये हो सकता है कि जो आपकी ग्लाइफोसेट है वो नमी पर काम करती है। तो आप जो है ग्लाइफोसेट का इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने कचरा मारने के लिए, अपने जो हर्बिसाइड का इस्तेमाल आप करना चाहते हैं तो वो आप आवश्यक रूप से कर लें। नहीं तो फिर क्या होता है दोस्तों कि सूखे में जो होता है वो हर्बिसाइड आपकी ग्लाइफोसेट काम नहीं करती है। यदि आप कहीं देना उचित लगता है तो आप हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर दें। वैसे भी ग्लाइफोसेट का इस्तेमाल आपको कम से कम अपनी ज़मीनों पर करना चाहिए, क्योंकि ग्लाइफोसेट जो है हमारी ज़मीनों को जो बंजर बनाने में काफ़ी भूमिका अदा करती है। तो आवश्यक रूप से आप यदि आपको लगता है तो आप ज़रूर करें। तो विशेष बात यह है दोस्तों कि आप जो है जब भी हो सके तो आप नाइट्रोजन की मात्रा, अमीनो एसिड की मात्रा और कैल्शियम नाइट्रेट की मात्रा आप पौधों पर ना दें। नहीं तो दोस्तों आपको काफ़ी इसके विपरीत प्रभाव देखने को मिलते हैं। तो आज की विशेष बात में यही था दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय किसान, जय जवान।